सकते हो यार, वीडियो क्यों बना रहे हो? क्या अरे तो दिक्कत भाई है? नहीं आएगा तुम्हारा, इतना टेंशन क्यों ले रहे हो? हाँ, नहीं आएगी तुम्हारी वीडियो। नहीं इसमें वीडियो बना रहे हो ना, कैमरा खुद लगा हुआ है, हमारे तरफ से वीडियो ले लो, कोई दिक्कत हो? अब कोई चालू नहीं तो नहीं भाई, है? चालू है भाई। बंद रखो यार, है बंद रखो, क्यों? बताओ तो दो क्यों? बंद कर दो उसे। अरे कोई रीज़न होगा, वो अरे तो इधर बताओ। हमें लोगों को अच्छा नहीं लगता जब हम लोगों में तो शकल तुम्हारी बना ही नहीं रहा हूँ मैं, तुम सामने खुद आए हो। नहीं, कुछ भी मत दिखाओ, हमारी कंपनी मत दिखाओ, अरे वैसे तो गरीबों तुम, की कंपनी फिर वही है। बात यार, ये कैसी बात है? हमने तुम्हें दिखा रहे हैं, तुम खुद कैमरे के सामने आए हो, चालू है, ये है वो है, खुद ही सामने आए हो ना। वो बात ठीक है, बंद मैं रखो, अपनी अच्छी गाड़ी की बात बना है। रहा हूँ वीडियो, आप सामने से हट जाओ। नहीं नहीं। अपनी इंजन प्लेट आ चुकी है जो मैं लगवानी थी, और ऑयल भी आ चुका है फोर्ड। इससे चेन आपकी बिल्कुल फ्री हो जाती है, पूरी जो डस्ट वगैरह होती है सारी निकल जाती है। ये बहुत ही बेस्ट रहता है गाड़ी के लिए। ओके। ये जब भी आप सर्विस कराओ इसको ज़रूर डलवाओ, क्योंकि इससे सारी चेन जो है बहुत क्लीन हो जाती है। जो भी डस्ट होता है या मतलब ग्रीस होता है, जो उसके रोलर होते हैं इसकी हाँ। लाइफ बढ़ जाती है इससे चेन। अच्छा। जब नहीं डलवाओगे तो वही है कि बस आवाज़ करेगी, वाइब्रेशन करेगी और जल्दी कट जाएगी। डलवाओ तो ज़्यादा बेस्ट है। ओके ओके ओके, ठीक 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 है। ये हमारे राहुल जी है, राहुल जी, ठीक है। ये क्या नाम है, बहुत अच्छे सुपरवाइज़र हैं। बड़ी अभी तक कोई शिकायत नहीं आई, कस्टमर को बहुत हैंडल करते हैं अच्छे से, बहुत ही बेस्ट काम है इनका। चैनल है आपका? हाँ जी। गाड़ी देख रहे हो, बहुत ज़्यादा गंदी पड़ी, मैंने धोई भी नहीं है जब से यहाँ से सर्विस कराई ना, उसके बाद से धोई भी नहीं है। और उसके बाद देखो, ये देख रहे हो चैन भी थोड़ी ढीली लग रही है, ढीली लग रही है, देख रहे हो किस तरह से, बहुत ज़्यादा। ओहो हो, तभी अटकता है गियर। भाई बंद कर दूँ क्या, पेट्रोल नहीं है? बंद कर दो भाई, से पेट्रोल नहीं है। घर भी ले जानी है, जॉब पे भी ले जानी है। चाय पिलाएंगे तुम्हें, चाय पिलाएंगे, चाय पिलाएंगे, टेंशन वाली बात नहीं है, सारा इंतजाम करेंगे तुम्हारा, टेंशन मत लो। सब्सक्राइब, हाँ हाँ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, काफ़ी अच्छा क्लीन हो रहा है। आपका चैनल किस नाम से चैनल है? मेरा अज्जू ब्लॉग्स 2.0। डालना इसका? बड़ा चैनल नहीं है। नहीं यही देखो है। भाई, छोटे से ऊपर बढ़ते हैं। हाँ, ये बात अभी तो है। एकदम से सीटी सब तो चढ़ नहीं जाते हैं ना, हाँ, ये बात तो धीरे है। धीरे बढ़ते हैं। कौन सा वाला है? यही है सबसे टॉप का। अभी चालू कराया आपने? हाँ, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। चलो सही है। डालना, इधर की भी वीडियो देखेंगे फिर। बिल्कुल भाई डालूंगा, लेकिन यार मेरा नाम अयाज है, मैं ये इनकी बाइक लेके आया था मैं सर्विस के लिए, और मैं ये इंजन प्लेट लगा आप देख सकते हैं। मैंने अभी सर्विस स्टार्ट करी है, तो सर्विस में मैंने अभी इसका चेन क्लीन करी है, बाकी अभी मैं चेन कवर वगैरह, एयर फिल्टर, जो भी सर्विस में प्रोसीजर होता है सारा कुछ करना है। अभी फिलहाल मैं अभी नंबर प्लेट क्लीन लगा प्लेट, तो देखिए अभी प्लेट से ये फ़ायदा है कि इंजन में नीचे से जो डस्ट वगैरह होता है और जो भी क्या नाम है लोहे की बॉडी है, तो ये जंग नहीं खाती, इसकी वजह से काफ़ी कवर करता है, इसलिए काफ़ी बेस्ट है। अच्छा, तो मैंने उनको ये कहा था कि इंजन प्लेट में तो ये बेस्ट है, इस पर जंग नहीं खाता, जंग नहीं खाता, और दूसरे इंजन में कोई इफेक्ट नहीं होता। इंजन में इफेक्ट नहीं होता है। हाँ। जैसे लोग कहते हैं कि पूरा कवर कर लेते हैं तो गाड़ी हाइटिंग करती है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल है। तो भाई ने ये क्या बोलते हैं इसे, चैन प्लेट, हाँ, चेन कवर है, चेन कवर भाई ने निकाल दिया है। और अब भाई देख कितनी ज़्यादा लूज़ हो रही है अपनी चैन, ये सारा बहुत ज़्यादा। ओह शिट, मैंने तो ये गलत ही टच कर दिया। वो भाई अपनी शर्ट दिखाना एक बार, काली है पता नहीं चलेगा, काली है पता नहीं चलेगा, पहुँच दूँ नीचे से, नीचे तो वाइट है ना, ऊपर से थोड़ी पहुँच दूँ।
देखा नहीं पता चल रही इसकी भैंस। ये तो मेरी उंगली ही काली हो गई, देख रहे हो। तो यहाँ पे भाई अपने बहुत मेहनत करते हुए अपनी गाड़ी की बाइक की चैन का काम हो रहा है। यहाँ के सारे ही लोग बढ़िया हैं। बाकी तो चैन वैन भाई ने एकदम करेक्ट मस्त कर दिया। बाकी अब क्या रह रहा है, अब क्या रह रहा है? अच्छा एक नया सिस्टम आया शायद, कोई वो बाइक अपडेट भी होती है क्या? अपडेट भी होती है ना, तो ये स्प्लेंडर होती है या फिर बाइक दूसरी? ज़रूरत होती है गाड़ी की अपडेट होने की, जैसे हाँ। कि गाड़ी मिसिंग मार रही है या फिर गाड़ी में कोई मतलब स्पीड में कोई दिक्कत आ रही है, हाँ प्रॉपरली भाग नहीं रही गाड़ी आपकी मिसिंग की दिक्कत आ रही है, या फिर गाड़ी झटके ले रही है, या एकदम से रेस छोड़ने पे बंद हो रही है। हाँ, रेस छोड़ने पे बंद हो रही है। हाँ, तो इसका देखते हैं, चेक करते हैं। पहले तो यहीं से चेक करते हैं, अगर नहीं हो पाता तो फिर सिस्टम पे लगा के हाँ। सही करते हैं। मतलब रेस छोड़ने पर तो नहीं, लेकिन हाँ ये होता है कि जब मैं थोड़ी सी स्लो करता हूँ ना, क्लच दबाता हूँ, सेकंड गियर पे भी बंद हो जाती है। अच्छा, वो तो चलो अभी वैसे ऐसा होता है कि जैसे का सेटिंग की ज़रूरत होती है, गाड़ी सेटिंग मांगती है कि भाई मिसिंग मार रही है, ऐसी कोई दिक्कत ज़्यादा ही आ रही है तो सिस्टम पे लगाएगा। अच्छा। तो वैसे तो इजीली ऐसे ही सेट हो, ठीक है, तो आप चेक कर लेना एक बार से। मैं चेक कर रहा हूँ। बाकी ये भाई ने कौन सा बैटरी का पार्ट खोल दिया ना? ये जो है एयर फिल्टर है आपका, अच्छा ये क्लीन करना होता है हर सर्विस में। अच्छा अच्छा अच्छा। इसे आप क्लीन नहीं करोगे तो ऐसा होता है कि गाड़ी पिकअप की भी दिक्कत आ जाती है। कई बार ऐसा होता है कि गाड़ी मिसिंग कर रही है, हाँ गाड़ी सही से खुल नहीं पाती। हाँ समझ गया। एक तरीके से गाड़ी की ना हाँ हाँ हाँ, ये कह सकते हो। हाँ जाहिर सी बात है, वो फ्रीली चलेगी, चलेगी नहीं। हाँ ये बहुत ज़रूरी है। ओहो हो, देखो तीसरी या चौथी सर्विस पे ये बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो इसके ये एयर फिल्टर है ये। अच्छा तीसरी चौथी सर्विस पे चेंज हो जाता है। अगर मान लो जैसे कि गाड़ी आपकी ज़्यादा चल रही है, जैसे रोज़ की 70-80 किलोमीटर चल रही है, तो उस हिसाब से आपको देखना पड़ेगा खोल के। वैसे तो प्रॉपरली हर सर्विस में चेक होता है, मगर तीसरी सर्विस तक लाइव होती है अगर ज़्यादा गाड़ी चल रही है। ज़्यादा तीसरी सर्विस तक लाइफ होती है, उसके बाद चेंज हो जाती है क्या? तीसरी सर्विस तक ही चलता है ये फिल्टर। अच्छा। तीसरी चौथी तक चेंज हो जाना चाहिए। हाँ अगर सपोज करो कि जैसे कि अगर गाड़ी ज़्यादा नहीं चल रही, जब भी आपका फ़िल्टर खुल रहा है, चेक हो रहा है, कंडीशन ठीक है, ज़रूरत नहीं है चेंज करने की। वैसे कंपनी कहती है कि तीसरी चौथी सर्विस में होनी चाहिए कंपनी के साथ। ठीक और है, वैसे ठीक भी लाइफ इतनी ही। तो भाई ने बहुत अच्छा ज्ञान दिया जो कि मुझे पता ही नहीं था। बहुत अच्छा ज्ञान दिया। ये चीज़ें पता होनी चाहिए बाइक के बारे में, जो कि मुझे बिल्कुल नहीं पता। मैं बिल्कुल ही सन्नाटा हूँ मैं एकदम। अच्छा बाहर जाना है क्या? मतलब हाँ भाई, कैसे ना कैसे करके तो जाना ही पड़ेगा। तो आज वैसे ज़्यादा गाड़ी नहीं है, वरना संडे के दिन बहुत ज़्यादा गाड़ी होती हैं। हाँ भाई का चैनल नाम बताइए। फील द बीट। चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो जाके। और क्या, शेयर मारो दोस्तों के साथ, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। नहीं, और अच्छी ना लगे तो भी करना। हाँ यार, चल तो मक्खन रही है, मस्त चल रही है ना, कोई दिक्कत नहीं। मक्खन चल रही है, बल्कि पहले से ज़्यादा अच्छी चल रही है। ब्रेक भी सही कर दिया आपने तो। बढ़िया कर दिया। और क्या काम रह रहा है इसमें? वॉश और पॉलिश है ना? जहर तो पॉलिश नहीं करोगे इसमें?
क्या बात हो भाई, गाड़ी अंदर ले जा चुके हैं ना, ये अपनी गाड़ी खड़ी हो गई भाई। एक और बाइक ले जा रहे हैं, देख रहे हो, एक साथ 5-5 काम कर रहे हो। ऐसे होने चाहिए बंदे हंसमुख टाइप। सो है गाइस, सर्विस हो चुकी है गाड़ी और अब निकला जा रहा है यहाँ से। सर्विस अच्छी करी गाड़ी की, ऐसी बात नहीं है। अगर आगे जाके कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं ज़रूर आऊँगा इधर, कंप्लेंट करूँगा। वैसे तो अभी मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही, बाकी गाड़ी वाड़ी एकदम मस्त चमका दी है इन्होंने। बस यही चीज़ अच्छी लगी कि इन्होंने एक एक चीज़ चमकाई है। और दूसरा, सर्विस से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि पहले से ज़्यादा मुझे फ़र्क दिखा है चलाने में, बस और कोई रीज़न नहीं है। कोई बात नहीं, ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है तो स्प्लेंडर है तो क्या हुआ, व्लॉग नहीं कर सकते क्या? गाड़ी मक्खन चल रही है वैसे, तुम पीछे बैठे तुम्हें पता चल रहा होगा। काफ़ी अच्छी चल रही गाड़ी, बहुत ज़्यादा अच्छी। भाई साहब देख रहे हो, एक ब्रेक मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि भाई टच करते ही लग रही है। और वैसे तो लग रहा है कि वो स्लो ही है, मतलब लूज़ है, लेकिन जैसी भी अच्छी लग रही है मुझे। मस्त एकदम टच करते ही लग रही है, जो मतलब अटैक। बाकी गाड़ी काफ़ी अच्छी चल रही है। ये सर्विस हुई गाड़ी कीचड़ में जा चुकी है, इसलिए मैं अरे अरे रुक जा चच्चा, तो ब्रेक मारी थी ना, वहाँ तो ब्रेक एकदम ऐसा लगी करके भाई साहब, गाड़ी चमक गई है वैसे, समझ रहे हो। और आ गए अपन वापस से इस दुकान में, जिस दुकान से हमारा पुराना नाता है। भाईजान एक बार चेहरा दिखा दो। जो पठान माते का भी कॉल आ गया है, देख रहे हो, दुकान पे पहुँचते ही माते का कॉल आ गया। तो आ गए थे गली की तरफ और चलते अब गाड़ी खड़ी करते हैं डायरेक्ट, और आपको दिखाते हैं कि गाड़ी की क्या कंडीशन है। मैंने इंजन प्लेट भी लगवाई, जिससे कि हमारे इंजन में थोड़ी दिक्कत कम आती है, जिसमें अपनी गाड़ी में मतलब जैसे डस्ट वगैरह होता है जो, वो बहुत कम आता है। तो ये है गाड़ी की कंडीशन, बिल्कुल पॉलिश वॉलिश मार के एकदम मस्त हो चुकी है। और देख सकते हो आप, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है उसने तार में कुछ छेड़छाड़ करा, लेकिन बिल्कुल सही है जो भी है, A to Z सही। और ये इंजन प्लेट नया लगवाया मैंने, ये आखिर क्या है ये, एक पता नहीं मैंने नोटिस किया कि नहीं किया, ये पहले से ऐसी था या फिर अब हुआ है मेरे को नहीं पता, लेकिन हाँ शायद पहले से ही ऐसी होगा। और बाकी गाड़ी की कंडीशन बिल्कुल मस्त है, अच्छी चल रही है काफ़ी। हाँ, जो सोचा था सर्विस हो जाएगी, सर्विस में बहुत ज़्यादा पैसा लग गया यार, सोचा नहीं था इतना हो जाएगा, लेकिन लग गया फिर भी। तो जो भी चैनल पर नया भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और बताना जो भी चैनल पर नया, सब्सक्राइब करके कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी, कमेंट ज़रूर कर देना भाई। चलो फिर मिलते हैं, बाय, टाटा बाय बाय, सी यू।